पास गाड़ी पर नेक्स्ट करेंगे और ये गेम खेलेंगे इस बार। तो ये देखिए हमने अभी मैप वाला गेम खेला है। इसमें हॉर्न ऐसा होता है जिससे ब्रेक लगता है और आप चाहे तो यहाँ पे आपका एक साइन होता है, अगर आप किस पे दबाएंगे तो ये देखिए गाड़ी कितनी स्पीड में जा रही है। ये देखिए Speed up. यहाँ पे ऐसे ही मजाते अरे हमारी तो टक्कर हो गई, तो हम रिप्ले करेंगे। ओके देखिए दोस्तों ये हम टाइमर वाला You can do it. आप चाहे तो ऐसे भी कर सकते हैं, आप चाहे तो ऐसे भी कर सकते हो। देखिए High score. न्यू स्कोर। ओके तो हम आपके लिए लेके आएंगे न्यू गेम। हम आप होम पे जाएंगे, नेक्स्ट पे जाएंगे और फिर नेक्स्ट करेंगे। No worries. Just eat, sleep, free ride, repeat. ये देखिए Welcome back. ये देखिए यहाँ पे आपके लिए न्यू गेम। ओके लाइक एंड सब्सक्राइब।